इलिश भापा का इंग्रेडिएंट्स। ठीक है। पहले मस्टर्ड सीड का पेस्ट, देन क्यूमन सीड, देन मस्टर्ड ऑयल, देन सॉल्ट, चिलीज एंड टर्मरिक पाउडर, देन इलिश और हिल्सा, देन बनाना लीव्स। ये सब लगते हैं इलिश भापा करने के लिए। पहले मछली, उसके बाद उसमें नमक, चिलीज एंड टर्मरिक पाउडर डाल लीजिए अच्छी तरह से डाल लीजिए उसके ऊपर। उसके बाद मस्टर्ड ऑयल को डाल लीजिए। उसके बाद क्यूमन सीड को डाल लीजिए। देन उसके बाद मस्टर्ड सीड की पेस्ट को डाल लीजिए और अच्छी तरह मिला लीजिए, मिक्स कर लीजिए अच्छी तरह, बहुत अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। ऐसे दिखेगा मिक्स करने के बाद। उसके बाद बनाना लीव्स को ऑयल ब्रश करके थोड़ा सा सेक लीजिए गैस के ऊपर। उसके बाद बनाना लीव्स के ऊपर ये फिश डाल लीजिए और उसको थोड़ा मिक्सचर भी डाल लीजिए अच्छी तरह से, और अच्छी तरह से फोल्ड कर लीजिए। हाथটা নিচু করতে বলছি। उसके बाद अच्छी तरह से মাকে বলছি হাতটা দিকে না নিয়ে আসলে আমি কি করব? जैसे बाहर ना निकाल पाए। ऐसे एक बर्तन में पानी बॉईल करके उसके ऊपर जो छेद वाला बर्तन होते हैं, थाली होते हैं, इसके ऊपर वो बनाना लीव्स को अच्छी तरह से रख के एक थाली देके रख दीजिए। 5 मिनट में आपका इलिश भापा रेडी।